साथियों, आज इसकी बहन का स्कूल कंपटीशन होता है। तब इसकी बहन इससे कहती है कि दीदी कल स्कूल में मॉडल कंपटीशन है, कुछ ऐसा बनाओ ना जो सबसे अलग हो प्लीज। उसने कुछ नहीं कहा, बस उठी और एक बड़ा सा गत्ता निकाल लाई। उसने गत्ते को नापा, कागज के 4 खंभे बनाए, उन्हें एक प्लेटफॉर्म पर टिकाया और फिर शुरू हुआ एक अनोखा निर्माण। ये सिर्फ एक मॉडल नहीं था, ये एक बहन का प्यार, उसकी मेहनत और उसकी छोटी बहन की जीत का सपना था। मगर उसे देखने से पहले बेटा, मुझे पता है तेरी जिंदगी में बहुत कष्ट है। तू मुझे सब्सक्राइब करके जय माता दी लिख दे, तेरे सारे कष्ट खत्म हो जाएंगे। वाओ, ये किसने बनाया? ये तो सबसे यूनिक है।